दोस्तों कभी कभी हमारे खाने पीने की गलत आदतें हमें ऐसी बीमारियों की चपेट में लाकर खड़ा कर देती हैं जो हमने कभी सोचा ही नहीं होता। तो आज की वीडियो एक ऐसे टॉपिक पर है जिसके बारे में जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। जी हाँ, आज की वीडियो है ठंडे पानी के ऊपर कि अगर हम ठंडा पानी पीते हैं तो इससे हमारे जिस्म को क्या क्या नुकसान होते हैं। आजकल गर्मियों का मौसम है और गर्मियों में हम लोग ठंडा पानी दबा के पीते हैं, लेकिन ठंडा पानी पीने से हमारे जहन और जिस्म को जो सुकून और ठंडक मिलती है उसके एहसास में हम ये भूल जाते हैं कि ठंडा पानी हमारे जिस्म के लिए कितना खतरनाक है। आपने बिल्कुल सही सुना, ठंडा पानी हमारी सेहत के ऊपर नेगेटिव असर डालता है, यानी कि हमारी सेहत पर बुरा असर डालता है। तो चलिए जानते हैं कि फ्रिज का ठंडा पानी पीने से हमारे जिस्म को क्या क्या नुकसान होते हैं। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। मैं वेलकम करता हूं आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ठंडा पानी पीकर हमें सुकून तो मिलता है, लेकिन हमारे दिल के लिए ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि ठंडा पानी पीने से हमारे दिल की धड़कन कम हो जाती है, और अगर दिल की धड़कन ज़्यादा कम हो जाए तो इंसान की जान भी जा सकती है। इसके अलावा अगर आप ठंडा पानी पीते हैं तो आप पेट की बीमारियों से भी निजात हासिल नहीं कर सकते। आपने देखा होगा कि अक्सर लोगों को पेट की बहुत सी प्रॉब्लम्स रहती हैं, जैसा कि पेट में गैस का होना, कब्ज होना, खाना ठीक से हजम न होना। ऐसी और भी कई प्रॉब्लम्स हैं जो सिर्फ ठंडा पानी पीने की वजह से ही होती हैं। ठंडा पानी पीने की आदत हमारी बचपन से ही बनी हुई है, जिस वजह से हमें ये पता ही नहीं है कि ये जो सब प्रॉब्लम हमें हो रही हैं ये ठंडे पानी की वजह से ही हैं। तो दोस्तों अगर आप अपने इस ठंडे पानी पीने की आदत को बदलकर इसे गर्म पानी पीने की आदत डाल लेते हैं तो आपकी पेट की सारी प्रॉब्लम खुद ब खुद ठीक हो सकती हैं। ठंडा पानी पीने से लोगों को अक्सर कब्ज की शिकायत रहने लगती है। जैसा कि ठंड में चीज़ें जम जाती हैं, वैसे ही ठंडा पानी पीने से हमारे पेट के अंदर भी चीज़ें जम जाती हैं, जिस वजह से आहिस्ता आहिस्ता हमें कब्ज और बवासीर जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए आप ठंडे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी न करें। इसके अलावा अगर आप ठंडा पानी पीते हैं तो हमारी बड़ी आंत सिकुड़ना शुरू हो जाती है और आहिस्ता आहिस्ता हमें पेट की बहुत सी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। फ्रिज का ठंडा पानी पीने से हमारा इम्यूनिटी सिस्टम भी कमज़ोर होने लगता है। अगर आप ठंडा पानी पीते हैं तो इससे आपका जिस्म बीमारियों से लड़ने में कमज़ोर होने लगता है और आहिस्ता आहिस्ता आपको सर्दी, नज़ला, ज़ुकाम होने लगता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया कि अगर आप ठंडा पानी पीते हैं तो इससे आपके जिस्म को क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। तो फिर ठंडे पानी का यूज़ क्यों करें। इसके अलावा ठंडे पानी पीने की वजह से आप मोटापे का शिकार भी हो सकते हैं, क्योंकि जब आप ठंडा पानी पीते हैं तो उससे आपका डाइजेस्टिव सिस्टम कमज़ोर हो जाता है और आपका मेटाबॉलिज्म रेट कम होने लगता है और आहिस्ता आहिस्ता आपका मोटापा बढ़ने लगता है। तो अगर आप मोटापे से बचना चाहते हैं तो आप ठंडे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी न करें और आप हमेशा ताज़ा पानी या फिर हल्का गर्म पानी पीने की आदत डालें। तो दोस्तों आप हमारी बताई हुई इन बातों पर अमल करें और अपने आप को हेल्थी और फिट रखें। आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ऐसा कुछ था तो आपने करना है लाइक इस वीडियो को। आप चाहें तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अगर पसंद आया हो तो शेयर कर ही लीजिए। सब्सक्राइब कर दीजिएगा इस चैनल को अगर आप पहली बार आए हैं तो। साथ में कर देना बेल बटन पर क्लिक ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस न कर पाएं, क्योंकि मैं लाने वाला हूं बहुत सारी वीडियो आपकी हेल्थ के मुतालिक। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।